सो गाइज अभी तो गर्मी का मौसम चल रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी चल रहा है जिसकी वजह से बर्ड्स लोग को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी जो गर्मी है इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया है। कल 2 दिन पहले बारिश हो रहा था बट अभी अचानक देख रहे हैं 2 दिन से बहुत इतना ज़्यादा गर्मी आ गया है। बहुत सारे बर्ड्स हाँफते हैं, तो उसमें क्या प्रॉब्लम होता है गाइज, कैसे क्या करेंगे, कौन सा वाटर देंगे हम और किस टाइप का वाटर देंगे, तो उस पर आज हम बात करते हैं। सो गाइज चलते हैं केस के अंदर और दिखाते हैं आप लोग को कि बर्ड्स का क्या प्रॉब्लम होता है गर्मी में। सो अभी मैं केस के अंदर आ गया हूँ और जैसे कि आप देख सकते हो गाइज इतना ज़्यादा गर्मी है, लोग हाँफ रहे हैं। सो गाइज अभी गर्मी का मौसम की वजह से सारे बजीज बहुत तेज हाँफ रहे हैं क्योंकि गर्मी ज़्यादा है। तो इसमें कोई डर का बात नहीं है क्योंकि बहुत सारे भाई लोग डर जाते हैं कि मेरा बजीज इतना तेज क्यों हाँफ रहा है, कहीं ना कहीं कोई रोग तो नहीं हो गया। ऐसा कुछ नहीं है गाइज, गर्मी में ये लोग बहुत ज़्यादा हाँफते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम गर्मी के मौसम में दोस्तों इसको थोड़ा सा ख्याल रखेंगे अच्छे से। गर्मी में हम लोग जो वाटर देते हैं बर्ड्स को जितने, उसमें ट्राई करेंगे कुछ ऐसा चीज़ देने का जिससे बर्ड्स को एनर्जी मिले। तो जो स्प्रे बोतल होता है उसमें पानी दे करके आप स्प्रे कर सकते हो। मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना के आप लोग के साथ शेयर कर चुका हूँ जिसमें नीम का पत्ती के साथ हम उसका जूस निकाल के सारे बर्ड्स को स्प्रे किए थे। मैं इस वीडियो में लिंक दे दूंगा, तो आप जाकर देख सकते हो मैं कैसे स्प्रे किया हो। तो उसमें 2 फायदा है, एक है कि अगर ज़्यादा गर्मी है तो बर्ड्स का जो बॉडी पे हम स्प्रे करेंगे तो बर्ड्स कूल रहेगा, ठंडा रहेगा और ज़्यादा हाफेगा नहीं। और दूसरा बेनिफिट ये है कि बर्ड्स में अगर कोई कीटाणु या कोई उसका जो फेदर होता है उसमें कुछ जू या कुछ लगा हुआ है तो वो निकल जाता है, मर जाता है, जिसके वजह से बर्ड्स का हेल्थ बहुत अच्छा होता है। एक्सटर्नल पार्ट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। जो इसका पीने का पानी है उसमें आप ORS या ग्लूकोन-डी आप इसको मिलाकर पानी में इनको दे सकते हो, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा होगा बर्ड्स को। तो हम कैसे इनको देंगे, चलते गाइज वीडियो का आगे देखते हैं। वीडियो कुछ बड़ा नहीं है, छोटा सा वीडियो मैं बनाया हूँ, तो चलते हैं आगे वीडियो को देखते हैं और कैसे हम वाटर में इसको ग्लूकोन-डी, कैसे हम ग्लूकोन-डी को वाटर में मिक्स करेंगे। ORS भी आप देख सकते हो बट आज हम इसको ओनली फॉर ग्लूकोन-डी देंगे, तो ग्लूकोन-डी देते हैं। तो चलते गए वीडियो को आगे देखते हैं। जितने भी बर्ड्स है, बर्ड्स को अब जब भी पानी देते हो तो ट्राई करो मिट्टी के बर्तन में पानी देने का, क्योंकि मिट्टी का बर्तन में कोई साइड इफेक्ट या कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है, कोई डिजीज होने का चांसेस नहीं रहता है। बहुत सारे भाई लोग को देखा हूँ प्लास्टिक में देते हैं, मैं भी पहले देता था लेकिन बाद में मुझे पता चला नहीं, मिट्टी का बर्तन बहुत अच्छा है इनको लिए। इसके साथ आप स्टील का बर्तन में भी पानी दे सकते हो, बहुत अच्छा होगा। मैंने इसको परचेस किया था 125 रुपया में और ये आपका जहाँ मिट्टी का बर्तन का शॉप है वहाँ पे आपको मिल जाएगा, इजीली अवेलेबल है। स्क्वायर टाइप का भी मिलेगा आपको, इस टाइप का भी मिलेगा, रेक्टेंगल टाइप का, राउंड टाइप का, जिस टाइप का चाहिए आपको मिल जाएगा। तो मैंने वहाँ से 125 रुपये में खरीदा है, आपको भी मिल जाएगा। पानी डालेंगे, उसके बाद आगे का प्रोसेस देखते हैं कैसे करते हैं। जो पीने का पानी है इसको हम इसमें डालते हैं पहले। क्योंकि मेरा बहुत बड़ा कॉलोनी है इसलिए मुझे पानी ज़्यादा लगेगा, और अगर आपके पास छोटा सा केज है, छोटा सा सेटअप है तो कम पानी दें, इसमें ज़्यादा पानी का मात्रा नहीं होना चाहिए। सो गाइस देख सकते हो मैं इसमें पानी डाल दिया हूँ बट पूरा पानी नहीं है, हाफ डाला हूँ क्योंकि बहुत बड़ा है। अब इसमें मैं ग्लूकोन-डी डालूँगा, बहुत ज़्यादा बर्ड्स है इसलिए मुझे बड़ा सा ग्लूकोन-डी लाना पड़ा। अब इसको मैं पानी में मिक्स करूँगा। तो चलते हैं गाइस देखते हैं आगे वीडियो। हम इसमें 3 चम्मच लेंगे, अब इसको अच्छे से मिला देंगे गाइस। तो गाइस देख सकते हो पूरा अच्छे से मिल चुका है। अब ये जो बर्ड्स इसको पिएंगे तो बहुत अच्छा होगा उनके लिए, और उनका जो बहुत तेज हाँफ रहे थे वो नहीं होगा क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप लोग को मैं यही सजेशन करूँगा, आप लोग भी अपने बर्ड्स को ग्लूकोन-डी या ORS भी दे सकते हो पानी के साथ।
तो बर्ड्स का बहुत अच्छा होगा, हेल्थ भी बहुत अच्छा होगा, उनका जो एनर्जी है वो भी ज़्यादा मिलेगा एनर्जी। तो इस टाइप का आप दे सकते हो। तो गाइस आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय, लव यू, गॉड ब्लेस यू। और बहुत सारे वीडियो में मैं आप लोगों को सजेशन देते रहता हूँ गाइस कि जब भी आप जहाँ भी बर्ड्स का सेटअप है वहाँ पे कुछ प्लांट्स लगा दो, ताकि बर्ड्स का वहाँ पे इन्वायरमेंट जो है एयर क्लीन एयर मिलेगा। तो देख सकते हो गाइस, मैं बहुत सारे वीडियो में मैं आप लोगों को दिखा चुका हूँ। मेरा मैक्सिमम वीडियो में आप लोग देख सकते हो प्लांट्स रहता है बहुत ज़्यादा। तो आप जहाँ भी सेटअप कर रहे हो वहाँ पे प्लांट्स लगा के रखो, ताकि वहाँ का इन्वायरमेंट, वहाँ का एयर जो हो वो क्लीन एयर मिलेगा, बर्ड्स के लिए बहुत बेनिफिट होगा। सो गाइस एक चीज़ और, हम लोग को ये चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए कि हमारा जहाँ भी सेटअप है बर्ड्स का, उसका वहाँ पे डायरेक्टली सनलाइट नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगर बर्ड्स के ऊपर डायरेक्टली सनलाइट पड़ेगा तो बर्ड्स बहुत जल्दी से बीमार हो सकता है। जैसा कि आप देख सकते हो मेरा जो केज है वो देख सकते हो, ऊपर में जो शेड है उसके बाद मैंने एक शेड दिया हो जिससे डायरेक्टली हीट नहीं होता है, फिर भी इतने ज़्यादा गर्मी है, ठीक है। और आसपास में जैसे देखो यहाँ पे डायरेक्टली सनलाइट आता है, बट इसके छोड़कर बहुत अंदर में मेरा सेटअप है गाइस, देख सकते हो बहुत भीतर में सेटअप है। तो और इसके पास में बहुत सारे प्लांट्स है जो कि धूप जो होता है डायरेक्टली सनलाइट को डायरेक्टली आने नहीं देता है, सनलाइट को यहाँ पे ब्रेक करता है, रोक के रखता है।